दोस्तों, क्या आपके मोबाइल के स्पीकर से बहुत ही कम आवाज़ आ रहा है या फिर स्पीकर से आवाज़ ही नहीं आ रहा है, ना के बराबर स्पीकर से आवाज़ आ रहा है। दोस्तों, जब आपने नया नया फ़ोन लिया था, जैसे आपको स्पीकर से आवाज़ सुनने को मिल रहा था, वैसा ही स्पीकर से आपको अभी आवाज़ सुनने को मिलेगा। दोस्तों, जैसे ही फ़ोन पुराना होता जाता है, स्पीकर से आवाज़ आना कम हो जाता है। इस वीडियो के अंदर मैं आपको मोबाइल के अंदर कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स बताऊंगा जिसे करने के बाद स्पीकर के अंदर जो भी प्रॉब्लम्स हैं, सारे प्रॉब्लम फिक्स हो जाएंगे, स्पीकर से आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। दोस्तों, इसके लिए आपको अपने मोबाइल के अंदर कुछ सेटिंग करना है, ठीक है। दोस्तों, मोबाइल के अंदर ही कुछ ऐसे हिडन सेटिंग्स दिए हैं जिसे करने के बाद स्पीकर प्रॉब्लम ठीक कर सकते हैं, स्पीकर से आपको आवाज़ सुनने को मिलेगा। तो अगर आप जानना चाहते हैं वीडियो को बिना स्किप करे आखिर तक ज़रूर से देखना। वीडियो स्टार्ट करने से पहले आप सभी से एक छोटा सा रिक्वेस्ट है, ज़रूर से फ्री पे लाइक करना, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन के ऊपर क्लिक करके ऑल पे सेट करना ना भूलें। दोस्तों, अगर आपके मोबाइल के स्पीकर से आवाज़ आना कम हो गया है या फिर स्पीकर से ना के बराबर आवाज़ आ रहा है, तो मैं आपको केवल 3 सेटिंग बताऊंगा जिसके बाद यह प्रॉब्लम सॉल्व हो जाएगा, ठीक है। पहला सेटिंग, दोस्तों, मोबाइल में यहाँ पर वॉल्यूम बटन रहता है या फिर आपके मोबाइल में, जैसे इस मोबाइल में देखिए यहाँ पर वॉल्यूम बटन दिया है, हो सकता है आपके मोबाइल में यहाँ पर वॉल्यूम बटन दिया हो। तो आपको करना क्या है, पहले सेटिंग के अंदर वॉल्यूम बटन यहाँ पर प्रेस करना है। नीचे यहाँ पर एक 3 लाइन है, इसके ऊपर क्लिक कीजिए। तो यहाँ पर अगर यह वॉल्यूम कम है तो यहाँ पर देखिए वॉल्यूम बटन के ऊपर प्रेस करना है, 3 लाइन के ऊपर क्लिक करके ये वॉल्यूम आपको यहाँ से पूरा फुल करना है। ये कम होने की वजह से स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है, ठीक है। क्या करना है, ये वॉल्यूम बटन के ऊपर प्रेस करना है, ठीक है। जैसा प्रेस करेंगे नीचे आपको ये 3 लाइन देखने को मिलेगा, यहाँ पर क्लिक करके इसे आपको फुल करना है, ठीक है। और स्पीकर से आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। ये था पहला सेटिंग। अभी बढ़ते हैं दूसरा सेटिंग। मोबाइल के अंदर सेटिंग में आना है। सेटिंग में आने के बाद जैसे आप नीचे आएंगे, नीचे ऑप्शन है साउंड एंड वाइब्रेशन, सिलेक्ट करना है। इसके अंदर ऑप्शन है डू नॉट डिस्टर्ब, सिलेक्ट करना है डू नॉट डिस्टर्ब। अगर ये सेटिंग यहाँ पर ऑन है, दोस्तों, ये सेटिंग ऑन होने की वजह से स्पीकर से आवाज़ नहीं आता या फिर ना के बराबर स्पीकर से आवाज़ आता है, ठीक है। कई बार गलती से जाने अनजाने में हमसे ये सेटिंग ऑन हो जाता है या फिर घर में छोटे बच्चे हैं वो यहाँ पर ये सेटिंग ऑन कर लेते हैं। अगर आप देखेंगे यहाँ पर लिखा है टर्न ऑफ साउंड एंड वाइब्रेशन, यानी फ़ोन यहाँ पर साइलेंट मोड में चला जाता है। तो ये सेटिंग की वजह से भी ऑन होने की वजह से स्पीकर से आवाज़ नहीं आता है। ये सेटिंग आपको यहाँ से बंद रखना है, डू नॉट डिस्टर्ब, इसे बंद करके रखिए और स्पीकर से आवाज़ आना शुरू हो जाएगा। ये 2 सेटिंग आपको अपने मोबाइल के अंदर करना है। अब मैं तीसरा सेटिंग ट्रिक बता देता हूँ जिससे आप स्पीकर का जो साउंड है इसे बूस्ट कर सकते हो। ये करने के लिए आपको ये छोटा सा ऐप इंस्टॉल करना है, ठीक है। प्ले स्टोर में आइए, सर्च के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर सर्च कर लीजिए वॉल्यूम बूस्टर, सबसे ऊपर ऐप्स देखने को मिलेगा, ये ऐप इंस्टॉल करना है, ठीक है। मैं खुद यूज़ करता हूँ तो मैंने इंस्टॉल करके रखा है। ऐप ओपन करते हैं, ये छोटे साइज में इस तरीके से ओपन होगा, फुल स्क्रीन के अंदर ओपन नहीं होता है, ठीक है। फिर यहाँ पर ये सेटिंग ऑप्शन के ऊपर क्लिक करना है, सेटिंग्स पर क्लिक कीजिए, मैक्सिमम अलाउड बूस्ट, और यहाँ से आपको 60% यानी 60% आपको सिलेक्ट करना है, इससे ज़्यादा नहीं करना, नहीं तो स्पीकर डैमेज होने का खतरा रहता है। यहाँ से 60% सिलेक्ट कर लीजिए। फिर यहाँ से बैक करना है, ऊपर एक ऑप्शन है वॉल्यूम, और ये फ़ोन का वॉल्यूम है, आप इसे यहाँ से फुल कर सकते हो, कोई दिक्कत नहीं है। नीचे ऑप्शन है बूस्ट, और इससे स्पीकर का जो आवाज़ है बूस्ट होता है। अब कैसे यूज़ करना देखिए, पहले तो यहाँ पर इसे 20% पर रखिए, ठीक है। 20% पर रखने के बाद अभी आपको अपने वाले के अंदर एक म्यूज़िक सॉन्ग प्ले करके सुनना है। अगर सही से आवाज़ आ रहा है स्पीकर से, इसे और आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपको लग रहा है 20% के अंदर भी कम आवाज़ आ रहा है स्पीकर से, अब इसे यहाँ पर 30% कीजिए, ठीक है। 30% में एक बार फिर से म्यूज़िक प्ले करके आपको सुनना है। अगर सही से आवाज़ आ रहा है, आगे बढ़ाने की ज़रूरत नहीं है, डायरेक्ट इसे फुल नहीं करना है तो स्पीकर ख़राब हो सकता है, ठीक है। अगर आपको लग रहा है 30% के अंदर भी कम आवाज़ आ रहा है, अब इसे यहाँ पर 40% कर दीजिए। तो यानी यहाँ पर आपको थोड़ा थोड़ा करके बूस्ट करना है, एकदम से फुल नहीं करना है। जैसे आप यहाँ से बूस्ट करेंगे, आप खुद देखेंगे स्पीकर का आवाज़ कई गुना तक बढ़ जाएगा। बहुत ही ट्रस्टेड ऐप है, सेफली आप प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो। मैं आपको दिखा देता हूँ रेटिंग वगैरह। तो यहाँ पर एक 4.3 रेटिंग है, 50 मिलियन से ज़्यादा डाउनलोड्स हैं। तो इस ऐप से आप स्पीकर का जो वॉल्यूम है, साउंड है, उससे आप बूस्ट कर सकोगे। स्पीकर का अंदर जो भी प्रॉब्लम था ये सॉल्व हो जाएगा। जब आपने नया नया फ़ोन लिया था, स्पीकर से जैसे आवाज़ आपको सुनने को मिला था, वैसा ही आवाज़ अभी आपको सुनने को मिलेगा स्पीकर से। अगर आपको फ्रीओ अच्छा लगा, वो फ्रीओ से कुछ भी सीखने को मिला हो, ज़रूर से फ्रीओ पे लाइक करना, शेयर करना। आपका दिन शुभ हो। जय हिंद।